Hello students, today I am here to explain you the meaning of bioreactor. जिमें असी पहला भी डिस्कस किया अपने सब्जेक्ट के विच इट्स रियली इंपॉर्टेंट लाइक बायोरिएक्टर थोड़ा पता होना चाहिए कि है इट्स रियली इंपॉर्टेंट बिकॉज इट्स अ बेसिक और वी कैन से दैट मेजर सब सॉरी इक्विपमेंट विच इज़ यूज इन बायो प्रोसेस डेवलपमेंट and it is a device in which a substrate of low value is utilized by living cell or enzyme to generate a product of higher value. So here are two terms which may be confused or very, you know, different for you, like low value, does it mean, and higher value. In your subject you have one topic which is called as bioprocess economics. ਕੁਛ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਬਟ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ. ਲਾਈਕ ਲੋ ਵੈਲਿਊ ਮੀਨਸ, ਦੇਖੋ ਬਾਇਓਰੈਕਟਰ ਕੀ ਹੈ, ਇਸ 'ਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਾਇਓਰੈਕਟਰ ਇੱਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਹੈ ਐਜ ਆਲਰੇਡੀ ਸੈਡ, ਇਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਫਰਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਆ ਔਰ ਫਰਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਡਿਜ਼ਾਇਰਡ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਣਾਉਣਾ. ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜਨਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਜਾਂ ਇਕਨੋਮਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਨੂੰ ਸੇਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਟੂ ਗੈਟ ਮਨੀ, ਠੀਕ, ਟੂ ਗੈਟ ਮੋਰ ਮਨੀ. ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਲਾਈਕ ਜਿਵੇਂ ਬ੍ਰੈਡ ਵੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮੈਦੇ ਤੋਂ ਬ੍ਰੈਡ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੈ ਮੈਦਾ ਸਸਤਾ ਪੈਂਦਾ ਰਦਰ ਦੈਨ ਬ੍ਰੈਡ, ਰਾਈਟ. ਅਤੇ ਕੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਸਸਤਾ ਲੋ ਵੈਲਿਊ ਡਜ਼ਨਟ ਮੀਨ ਰਾਈਟ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਲੋ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਇਸਦਾ ਕੋਈ ਕੰਸਰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਇਹਦਾ ਇਹ ਕੰਸਰਨ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਵਰਡਿੰਗ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਚੀਪੈਸਟ ਸਸਤੀ ਚੀਜ਼ ਜਾਂ ਸਸਤਾ ਇੱਕ ਸਬਸਟਰੇਟ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਹਾਈ ਵੈਲਿਊ ਦਾ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਣਾ ਸਕੀਏ. ਉਹ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੁਝ ਖਾਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਫਲੇਵਰ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਉਹ ਕੋਈ ਡਰਿੰਕ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਪੀਣ ਲਈ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਮੈਡੀਸਿਨ ਹੋ ਸਕਦੀ. ਇਟ ਮੇ ਬੀ ਐਨੀ ਫਰਮੈਂਟਡ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਬਟ ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਔਰ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਆਫ ਹਾਇਰ ਵੈਲਿਊ ਦੈਨ ਆਰ ਸਬਸਟਰੇਟ. ਆਪਾਂ ਸਬਸਟਰੇਟ ਨੂੰ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲਿਵਿੰਗ ਸੈੱਲ ਦੀ ਹੈਲਪ ਦੇ ਨਾਲ, ਉੱਥੇ ਗੈਸਿਸ ਅਕਮੂਲੇਟ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਹੀਟ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਹੋਏਗੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਲਿਵਿੰਗ ਸੈੱਲ ਹੈ ਉਹ ਬਾਇਓਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪਿਆ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਬਸਟਰੇਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਵਿੱਚ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦ ਟਾਈਮ ਅਬਾਊਟ 99.9% ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਆਫ ਹਾਇਰ ਵੈਲਿਊ ਦੈਨ ਆਰ ਲੋਅਰ ਵੈਲਿਊ. ਹੋਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਮਸ਼ੀਨਸ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲਾਈਕ ਇੰਨੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਸਿਟੀ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਨ ਪਾਵਰ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੈਨ ਸਾਡੇ ਲਈ ਉਹ ਬੈਨੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਉਸ ਤੋਂ ਆਊਟਪੁੱਟ ਨਹੀਂ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ. ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਏਜੰਟਸ ਦੇ ਬੇਸਿਸ 'ਤੇ ਬਾਇਓਰੈਕਟਰਸ ਨੂੰ ਟੂ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਫਸਟ ਕਿ ਜੋ ਲਿਵਿੰਗ ਸੈੱਲਸ ਦੇ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸੈਕਿੰਡ ਜਿਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਨਜ਼ਾਈਮਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਐਂਡ ਜੋ ਇਸ ਦੀਆਂ ਬੇਸਿਕ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਸ ਦੇ ਬੇਸਿਸ 'ਤੇ ਵੀ ਬਾਇਓਰੈਕਟਰਸ ਨੂੰ ਜੋ ਹੈ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਇਨ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਰਮਸ ਔਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੈਟੇਗਰੀਜ਼ ਔਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਪਸ. ਫਸਟ ਇਜ਼ ਐਰੋਬਿਕ, ਵੈਨ ਐਰੋਬਿਕ ਟਰਮ ਕਮਸ ਅੰਡਰ ਲਾਈਕ ਫੋਰ ਐਰੋਬਿਕ ਬੈਕਟੀਰੀਆ, ਐਰੋਬਿਕ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਦੋਜ਼ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਆਕਸੀਜਨ, ਰਾਈਟ. ਸੋ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਫਸਟ ਇਜ਼ ਐਰੋਬਿਕ ਬਾਇਓਰੈਕਟਰ, ਇਟ ਮੇ ਬੀ ਐਨਰੋਬਿਕ ਸੋਲਿਡ ਸਟੇਟ ਔਰ ਇਮੋਬਲਾਈਜ਼ਡ ਸੈੱਲ ਬਾਇਓਰੈਕਟਰਸ. When we used immobilized microbial strain in the bioreactor, so it comes under a fourth type. Then ki hai jo bioreactor hai, bioreactor should provide for the following. Bioreactor de vich kuch different terms hundi hai, agitation hai, aeration hai, regulation of factors like temperature, pH, pressure, aeration, nutritional feed, liquid level, etc., sterilization hai, downstreaming hai, and then finally we get our final product, right? So what is the meaning of agitation? Agitation means mixing. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਫਰਮੈਂਟਰ ਦੀ ਬੇਸਿਕ ਡਾਇਗਰਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ੋਅ ਕਰੂੰਗੀ, ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੂੰਗੀ, ਦੈਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਹੋਰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏਗਾ. ਸੋ ਜ਼ਰੂਰ, ਠੀਕ ਹੈ. ਸੋ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਮੀਨਸ ਮਿਕਸਿੰਗ ਐਂਡ ਏਰੀਏਸ਼ਨ ਮੀਨਸ ਸਪਲਾਈ ਆਫ ਏਅਰ ਫੋਰ ਐਰੋਬਿਕ ਬੈਕਟੀਰੀਆਜ਼. ਦੈਨ ਜੋ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਮਾਈਕਰੋ ਆਰਗੈਨਿਜ਼ਮ ਹੈ, ਮਾਈਕਰੋ ਆਰਗੈਨਿਜ਼ਮ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕਲੀ ਅਸੀਂ 3 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਮੀਜ਼ੋਫਿਲਸ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, ਰਾਈਟ,
थर्मोफिल्स हो सकते हैं, सैक्रोफिल्स हो सकते हैं, ठीक है। टेंपरेचर दे बेसिस से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नू कैटेगराइज करते हैं। इस की हुंदा है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, इहदा मतलब की है कि डिफरेंट डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिजम डिफरेंट डिफरेंट टेंपरेचर्स दे उत्ते ज़्यादा बेटर ग्रो करते हैं। सो अकॉर्डिंग टू दिस, सो इट्स अ बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ माइक्रो, अगर माइक्रो ऑर्गेनिजम प्रॉपर ग्रो नहीं करेगा दैन सबस्ट्रेट नू कन्वर्ट नहीं कर सकता इन आवर डिजायर्ड प्रोडक्ट। सो इट्स अ बेसिक रिक्वायरमेंट। अगेन पीएच है, प्रेशर है, एरिएशन है, न्यूट्रिएंट्स चाहिए उस नू ग्रो करने, लिक्विड चाहिए, ठीक है। एंड स्टरलाइजेशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। लाइक वी यूज्ड हियर वी से लिविंग सेल, ठीक है। सो पेंसिलिन नोटेटम है फॉर एग्जाम्पल, इट्स अ माइक्रोबियल स्ट्रेन विच वी यूज इन फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी टू ग्रो पेंसिलिन एंटीबायोटिक। पेंसिलिन इज द एंटीबायोटिक एंड इट्स अ फर्मेंटेड प्रोडक्ट, यूजली इसी पेंसिलिन नोटेटम यूज कर रहे हैं। सो स्पेसिफिक स्ट्रेन सानू चाहिदी है, स्पेसिफिक सबस्ट्रेट चाहिदा है जो सानू कंबाइंड होके एक न्यू स्पेसिफिक हाई वैल्यू का एक्चुअल साडा जो फाइनल और डिजायर्ड प्रोडक्ट है वो सानू देंगे। सो साडे लिए उत्थे स्टरलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर दिया। इफ साडा कल्चर एनी हाउ कंटैमिनेट हो गया दैन उत्थे होर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो करनगे, दैन सानू जो साडा डिजायर्ड प्रोडक्ट है वो नहीं मिलेगा। उत्थे कुछ मिसमैच हो जाएगा, कुछ नवा बन जाएगा, साड़ी पूरी फर्मेंटेशन जो है वो फेल है, खराब हो जाएगी। एंड आफ्टर दैट डाउन स्ट्रीमिंग टू गेट अ फाइनल प्रोडक्ट, राइट। सो हियर आई एम गोना शो यू सम पॉइंट्स विच विल रियली हेल्प यू टू एंड यू नो फील मोर कनेक्टेड विद योर सब्जेक्ट। इफ तुसी मेरी लास्ट वीडियो है जिस दे विच मैं थोनू प्रॉपर एक्सप्लेन किया सी कि वट इज़ बायोप्रोसेस डिवेलपमेंट, फर्मेंटेशन की है, अपस्ट्रीम की है, डाउनस्ट्रीम की है, एंड एक बेसिक थानू दस रही हाँ कि वट इज़ फर्मेंटर एंड एक कुछ थानू टर्म्स सॉरी कुछ थानू पॉइंट्स एक्सप्लेन करूँगी। तो इसको अच्छी तरह अंडरस्टैंड अगर कर लिया दैन थानू सीरियसली थोड़े लिए बहुत हेल्पफुल होएगा, थानू पूरा सब्जेक्ट समझने बहुत ईजी हो जाएगा अगर तुम ये दो लेक्चर्स अच्छी तरह कर ले, ठीक है। सो दीज आर सम बेसिक फंक्शंस ऑफ अ फर्मेंटर, बेसिक फंक्शंस ऑफ फर्मेंटर। फर्स्ट इज इट शुड प्रोवाइड अ कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट फॉर ऑप्टिमम बायोप्रोसेस और प्रोडक्ट यील्ड, ठीक है। वो की कह रहे हैं कि जेड़ा साडा फर्मेंटर है वह ऑप्टिमम बायोप्रोसेस या प्रोडक्ट यीज दे लई यील्ड दे लई सॉरी कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट प्रोड्यूस कर रहे प्रोवाइड करा रहे सॉरी मतलब जो साडा फर्मेंटर है वह इन्ना केपेबल होना चाहिए कि मैं जो भी प्रोडक्ट बनाना है ए बी सी डी वो प्रोडक्ट नू बनाने दे लई जो भी एनवायरनमेंटल कंडीशनस चाहिए जो उसनू बनाने दे लई टेंपरेचर पी एच लेवल ऑफ एयर एक्सेट्रा पी एच है कुछ भी उसनों जो एनवायरमेंटल कंडीशन उसकी प्रॉपर ग्रोथ करन दे लई प्लस अच्छी अमाउंट दे विच ग्रोथ करन लई चाहिए उस सारिया चीज़ां प्रोवाइड करन दे केपेबल होवे फर्मेंटर। सेकेंड क्या है, इट शुड प्रोवाइड असेप्टिक फर्मेंटेशन फॉर अ नंबर ऑफ डेज रिलायबली एंड डिपेंडेबली, ठीक है, टू मीट द रिक्वायरमेंट ऑफ कंटेमिनेंट रेगुलेशंस, ठीक है। जो साडा फर्मेंटर है वो एसेप्टिक फर्मेंटेशन दे लई केपेबल होवे क्योंकि फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी जो है या फर्मेंटेशन जो है वो एक दिन च पॉसिबल नहीं होती। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बिल्कुल सिंपल एग्जाम्पल लवा, तुसी कोई सब्जी बनानी है, तुसी अज प्रिपेयर सॉरी सब्जी लियाओ मार्केट तो वॉश करो कट करो अज दी अज ही बन जाएगी, बट जो फर्मेंटेशन प्रोडक्ट्स होंगे वो वन डे च नहीं बनाए जाते। कुछ फर्मेंटेशंस ईयर्स तक भी चल दी हैं, कुछ मंथ्स तक चल दी हैं। इट्स डिपेंड व्हाट इज़ आर गोल, साडा गोल की है, असी की प्रोडक्ट बना रहे हैं, किस अमाउंट च बना रहे हैं, केड़ा सबस्ट्रेट यूज़ कर रहे हैं, ईच एंड एवरीथिंग। बहुत सारे आस्पेक्ट्स होंगे उस सब के अकॉर्डिंगली ही डिसाइड होंगे कि किन्ने डेज के फर्मेंटेशन होएगी। सो बेसिकली ये तो श्योर है कि मोर दैन
यू नो काफ़ी डेज तक ये प्रोसेस चलती है. सो इन्ने डेज तक ये सेप्टिक मीन्स प्रॉपर स्टरलाइज कंडीशनस जो हैं उसको मेनटेन रखनिया पैनगियाँ. फरमेंटर नू वह इन्ना केपेबल होना चाहिए, प्लस वो कंटैमीनेंट रेगुलेशन भी प्रॉपरली मीट करता हो. मीन्स कंटैमीनेंट क्या है, कंटेनमेंट, सॉरी कंटेनमेंट इनवॉल्व्स प्रिवेंशन ऑफ एस्केप ऑफ वायबल सेल्स फ्रॉम अ फर्मेंटर और अ डाउन स्ट्रीमिंग इक्विपमेंट इन टू द एनवायरमेंट. मीन्स जदों असी, मैं थोनू अगे थोड़ा अच्छी तरह एक्सप्लेन हो जाएगा, कुछ फर्मेंटेशन जिमें इतने मैं थोड़ा पिछले भी सबजैक्ट पिछले वे लैक्चर थोड़ा वर्ड यूज़ किया, बैच कल्चर, कंटीन्यूअस फैड बैच. सो जिते कंटीन्यूअस यूज़ होंगे ना, उत्थे फर्मेंटेशन भी होंगी है, साथ साथ डाउन स्ट्रीमिंग भी प्रोसैस भी चलता है. सो की है कंटेनमेंट का मतलब कि वैसल दे विच इदां दा प्रोविजन होना चाहिए है कि अगर तुसी डाउन स्ट्रीमिंग कर रहे हो थोड़े वाइबल सेल्स उत्थों लॉस नहीं होने चाहिए. ठीक है, इट शुड प्रोवाइड एडिक्वेट मिक्सिंग एंड एरिएशन फॉर ऑप्टिमल ग्रोथ एंड प्रोडक्शन विदाउट डैमेजिंग द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. ठीक है, वह प्रॉपर मिक्सिंग एंड एरिएशन प्रोवाइड करे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की प्रॉपर ग्रोथ होने के लिए, प्लस उत्थे डैमेज भी नहीं होना चाहिए. हियर टू टर्म्स, फर्स्ट इज ऑप्टिमम ग्रोथ, सेकेंड इज डैमेज. ठीक है, प्रोवाइड की कर रहे हैं मिक्सिंग वेरिएशन. देखो वैसल दे विच अगर कंटिन्यूटी दे विच मिक्सिंग होएगी, कोई चीज़ घूमी जाएगी, दैन पॉसिबली है कि कुछ ना कुछ डैमेज होएगा. बट अपा की करना कि मिक्सिंग दी अपा स्पीड तक ध्यान देना ता जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म दी डैमेज ना होवे, प्लस एरिएशन प्रॉपर होनी चाहिए है. एरोबिक बैक्टीरियाज अगर होंगे उन्होंने प्रॉपर एयर मिलनी चाहिए है, ता ही वो प्रॉपर ग्रो करेंगे. दैन वाई, हुण एरिएशन का थोड़ा पता चल गया कि क्यों जरूरत है, तो ऑप्टिमम ग्रोथ होएगी, डैमेज नहीं होनी चाहिए, डैमेज मिक्सिंग करके होने के पास चांसिज है. एरिएशन तो समझ आ गया, वाई मिक्सिंग, मिक्सिंग असी क्यों कर रहे हैं, मिक्सिंग असी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि वैसल बहुत लार्ज साइज का भी हो सकता है. एक कॉमन जो एक स्टैंडर्ड रूम होंगे अपने घर ओडे व्डे वैसल्स भी फरमेंटो वैसल्स इंडस्ट्रीज के यूज किए जाते हैं. सो उहदे विच फिर पॉइंट तो एक है जितों एयर अंदर जाएगी, दैन वो पॉसिबल नहीं है कि पूरे रूम जिडे सबस्ट्रेट के विच ने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पे हैं सबनों प्रॉपर एरिएशन मिले. सो इस करके प्रॉपर मिक्सिंग की जाती है कि जी ऑक्सीजन की सप्लाई है वो यूनिफॉर्मिटी के पूरे सबस्ट्रेट, सॉरी पूरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नू पूरे वैसल के मिलती रहे. दैन है पावर कंजम्पशन शुड बी मिनिमम, इलेक्ट्रिसिटी घट खाता हो बचत होएगी. इट शुड प्रोवाइड ईजी एंड डिपेंडेबल टैंपरेचर कंट्रोल. ठीक है, टैंपरेचर कंट्रोल होना चाहिए है. सैंपलिंग फैसिलिटी होनी चाहिए है. सिक्स्थ पॉइंट क्या है, इट शुड हैव सिस्टम फॉर मोनिटरिंग एंड रेगुलेटिंग पीएच कंट्रोल ही सिस्टम होना चाहिए. ठीक है, इवेपोरेशन लॉस, इवेपोरेशन जोड़ा है वो घट तो घट होना चाहिए. नैक्सट इज इट शुड रिक्वायर अ मिनिमम ऑफ लेबर इन मेंटेनेंस क्लीनिंग ऑपरेटिंग एंड हारवेस्टिंग ऑपरेशन. जो मैं ऑलरेडी थोन दसिया कि इकनोमिक्स का जोड़ा टॉपिक है उसे थोड़ा होर चीज़ा अच्छी तरह एक्सप्लेन हो है कि असी कॉस्ट घट लगानी है पूरे अपने सिस्टम के उत्तर जो सा जो प्रोडक्ट असी सेल करिए सो बेनीफिट हो. ठीक है, सो की कह रहा कि मिनिमम लेबर यूज हो, वैसल इन्ना अच्छा बनया होना चाहिए कि उसकी मेंटेनेंस ईजी होवे, घट लेबर यूज होवे क्लीनिंग ऑपरेटिंग और हारवेस्टिंग. मेंटेनिंग की है सिस्टम में मेंटेन करना, क्लीन करना आफ्टर फर्मेंटेशन जो डन होगी, ऑपरेट चलाना जो तो फर्मेंटेशन हो रही है, हारवेस्ट की है अपना प्रोडक्ट हारवेस्ट करना. इट शुड बी सुटेबल फॉर रेंज ऑफ फर्मेंटेशन प्रोसेस बट द रेंज ऑफ ऑफन रिस्ट्रिक्टेड बाय द कंटेमिनेंट. ठीक है, यह जिहड़ा सिस्टम है साडा वह रेंज ऑफ जिहड़ा साडा बायोरिएक्टर है वह एक तो ज़्यादा फर्मेंटेशन प्रोसेस करन दे लई केपेबल होना चाहिए है. बट वो कहिंदे कि केपेबल तो होना चाहिए बट रेंज मे बी रिस्ट्रिक्टेड ड्यू टू कंटेमिनेंट रेगुलेशन. किवें, अगर असी एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सॉरी एक वैसल डिफरेंट डिफरेंट फर्मेंटेशन के लिए यूज़ करांगे, मतलब हर बार डिफरेंट स्ट्रेन उस पाऊगी तो कंटैमीनेशन, क्रॉस कंटैमीनेशन के चांसिस ज़्यादा हो जाएंगे. सो इस करके इस तो अवॉइड किया जाता है बट वो सूटेबल होना चाहिए. इट शुड हैव
smoother internal surfaces joint should be welded wherever possible. अंदर उस प्रॉपर स्मूद सरफेस होना चाहिए है जिन्हें भी उत्थे जॉइंट्स लगाए हुए हैं तो उत्थे जिथे वध तो वध पॉसिबल है वैल्डिंग की जाए क्योंकि वैल्डिंग जी है वो स्मूथ सरफेस दे दिंदी है एंड सानू अगर तुम कुछ होर यूज करोगे तो उत्थे मे बी जॉइंट्स भी थोड़ा स्मूथ सरफेस नहीं मिलेगा वो असं क्यों करना क्योंकि असं मिकसिंग करनी है सबस्ट्रेट है मीडिया है दैन वो कितना कितने स्टक हो जाऊगा क्रॉस कंटेमीनेशन के चांसिस हो सकते हैं दैन द पायलट स्केल एंड प्रोडक्शन स्टेज फर्मेंटेशन हैव सिमिलर ज्योमेट्रिक ऑफ जो पायलट स्केल है मीनस इंडस्ट्रियल लैवल से जो असं बायोरिएक्टर यूज कर रहे हैं प्लस जो फर्मेंटर साड़ा लैब च है जिथे असी फस्ट स्टेजिज के इनोकुलम डिवेलप कर रहे हैं दोनों का जोड़ा ज्योमेट्री है वो सिमिलर होनी चाहिए दे शुड बी इन सिमिलर शेप इट शुड बी कंस्ट्रक्टेड यूजिंग द चीपेस्ट मटीरियल दैट अफोर्ड सैटिस्फैक्टरी रिजल्ट सानू जोड़ा साड़ा वैसल है वो असी बनाना है चीपेस्ट मटीरियल के नाल सस्ते मटीरियल के नाल बट जो सानू सैटिस्फैक्टरी रिजल्ट्स भी दे रिजल्ट्स मस्ट हैं क्योंकि असं प्रोडक्ट बनाना है ठीक है जो साड़ा टारगेट है देयर शुड बी एडिक्वेट सर्विसिज प्रोविजन फॉर इंडिविजुअल प्लांट्स सारे इंडिविजुअल प्लांट्स के लिए प्रॉपर एडिक्वेट सर्विसिज एंड प्रोविजनस भी होनी चाहिए हैं राइट सो दिस ऑल अबाउट द बेसिक्स ऑफ फर्मेंटर कि फर्मेंटर की डेफिनेशन की है फर्मेंटर की होंदा है उस बेसिक मेन टर्म्स के यूज कीतियां जांदियां हैं तो बेसिकली वो किस किस फंक्शंस दे लई वो केपेबल होना चाहिए दैन असी बोल सकते हैं कि साडे कोल अच्छा गुड फर्मेंटर है नाउ इन आर अपकमिंग वीडियोज़ असी होर डिफरेंट टॉपिक्स पढ़ांगे जिस असी प्रॉपर एक्सप्लेन करांगे लाइक बैच कल्चर कंटिन्यूज एटसेट्रा उस तो बाद टाइप्स ऑफ फर्मेंटर्स नू प्रॉपर एक्सप्लेन करांगे ठीक है जी अगेन आई होप यू लाइक दिस वीडियो इफ यू हैव एनी डाउट प्लीज़ कमेंट इन द कमेंट सेक्शन बिलो थैंक यू